गुड मॉर्निंग दोस्तों। अगर आप भी मेरी तरह इस ऐसे ब्यूटीफुल वॉलपेपर डाउनलोड करना चाहते हैं तो मैं आज आपको एक साइट बताने जा रहा हूं जिस पर जाकर आप बहुत अच्छे वॉलपेपर डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी होम स्क्रीन को ब्यूटीफुल बना सकते हैं। जैसे कि मैं आपको ये वॉलपेपर दिखा रहा हूँ, ये मैंने डाउनलोड किए हुए हैं जो कि फुल एचडी हैं और बहुत ही अच्छे वॉलपेपर हैं। चलो दोस्तों, अब मैं आपको वो साइट बताने जा रहा हूँ। वो साइट है, पहले आपको यूसी वर्जन में जाएं। गूगल पर क्लिक करें और साइट का नाम है ZEDGE.com। आपके सामने अपने दूसरे ऑप्शन क्लिक करना है। लोडिंग हो रहा है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको बहुत अच्छे से अच्छे वॉलपेपर मिल जाएंगे जो आप होम स्क्रीन पर लगा सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, और हाँ, यहाँ पर एक रिंगटोन का ऑप्शन भी मिलता है। रिंगटोन्स, जैसे कि ये रिंगटोन है आईफोन 6 की ओरिजिनल। आप कोई भी रिंगटोन डाउनलोड कर सकते हैं, जैसे कि ये वाली मेरे रश के उम्र। ओके दोस्तों, थैंक यू।